आज आप लोगों को द साउंड ऑफ आई और आई साइलेंट लेटर के बारे में बताऊंगा। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। द साउंड ऑफ आई, आई के साउंड, अ, आई, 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 ई होता है। आई के साउंड अ, आई, आई, ई होता है। सबसे पहले आई का साउंड अ बताता हूं। आई बराबर अ। जहां पर कॉन्सोनेंट प्लस आई आर हो वहां पर आई का साउंड अ होता है। जैसे फर्म, फर्म मीन्स होता है संस्था। गर्ल, गर्ल मीन्स होता है लड़की। फर्स्ट, फर्स्ट माने होता है प्रथम। शर्ट, शर्ट मीन्स होता है कमीज। सर्कल, सर्कल मीन्स होता है वृत्त। जहां पर कॉन्सोनेंट प्लस आई आर हो वहां पर आई का साउंड अ होता है। जैसे फर्म, फर्म मीन्स होता है संस्था। गर्ल, गर्ल मीन्स होता है लड़की। फर्स्ट, फर्स्ट मीन्स होता है प्रथम। शर्ट, शर्ट मीन्स होता है कमीज। सर्कल, सर्कल मीन्स होता है वृत्त। अब आप लोगों को आई का साउंड आई बताता हूं। आई, जहां पर आई प्लस आर ई हो वहां पर आई का साउंड आई होता है। जैसे एडमायर, एडमायर मीन्स होता है प्रशंसा करना। फायर, फायर मीन्स होता है आग। जहां पर आई प्लस आर ई हो वहां पर आई का साउंड आई होता है। जैसे एडमायर, एडमायर मीन्स होता है प्रशंसा करना। फायर, फायर मीन्स होता है आग। अब आप लोगों को आई का साउंड आई या आई बताता हूं। आई बराबर आई या आई। जहां पर आई प्लस जी एच हो वहां पर आई का साउंड आई या आई होता है। जैसे फाइट, फाइट मीन्स होता है लड़ना। नाइट, नाइट मीन्स होता है रात। हाई, हाई मीन्स होता है ऊंचा। यहाँ पर आई प्लस जी एच हो वहाँ पर आई का साउंड आई या आई होता है। जैसे फाइट, फाइट मीन्स होता है लड़ना। नाइट, नाइट मीन्स होता है रात। हाई, हाई मीन्स होता है ऊंचा। चलिए अब आप लोगों को आई का साउंड ई बताता हूँ। आई बराबर ई। यदि 2, 3 या 4 अक्षर के शब्दों में आई का प्रयोग हुआ हो और उसके बाद
या तो एक व्यंजन हो तो उसकी आवाज़ एक ही निकलती हो तो आई का साउंड ई की तरह होता है। जैसे इफ मीन्स होता है यदि, इट मीन्स होता है यह, इज मीन्स होता है इल मीन्स होता है बीमार। कुछ और शब्द हैं, बिग मीन्स होता है बड़ा, किल मीन्स होता है मारना, पिन मीन्स होता है आलपीन, सिट मीन्स होता है बैठना, बिट मीन्स होता है टुकड़ा, हिप मीन्स होता है कोड़ा, मिल मीन्स होता है कारखाना, सिंग मीन्स होता है गाना, विद मीन्स होता है के साथ या साथ। जहाँ पर आई प्लस ई या ई प्लस आई हो तो वहाँ पर आई का साउंड ई होता है। जैसे थिप मीन्स होता है चोर, चीफ मीन्स होता है प्रधान, अचीव मीन्स होता है प्राप्त करना, रिसीव माने होता है लेना, डिसीव मीन्स होता है धोखा देना। जहाँ पर आई प्लस ई या ई प्लस आई हो वहाँ पर आई का साउंड ई होता है। जैसे थीप मीन्स होता है चोर, चीफ मीन्स होता है प्रधान, अचीव मीन्स होता है प्राप्त करना, रिसीव मीन्स होता है लेना, डिसीव मीन्स होता है धोखा देना। अब आप लोगों को साइलेंट आई बताता हूँ। साइलेंट आई जैसे बिजनेस मीन्स होता है व्यापार, पार्लियामेंट मीन्स होता है संसद। इन शब्दों में आई साइलेंट है। जैसे बिजनेस मीन्स होता है व्यापार, यहाँ पर आई का साउंड नहीं बोला जा रहा है। पार्लियामेंट मीन्स होता है संसद, यहाँ पर आई का साउंड नहीं बोला जा रहा है क्योंकि आप लोग पार्लियामेंट नहीं कह रहे हो, पार्लियामेंट कह रहे हो, इसलिए यहाँ पर आई साइलेंट है। यदि आप इसका स्क्रीनशॉट न लिए हो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो। यदि हमारा ये वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करना ना भूलें ताकि आपको इससे बेहतर वीडियो बनाते रहें और इसका अगला पार्ट हम जल्द लेकर आएंगे। तब तक सबको बाय बाय करते हैं।